नमस्कार व्यूअर्स, मु दीप्ति आपण मानक मो चैनल दीप्ति कर्नर को स्वागत करुच्ची। आज मैं आपण मानक मूलार गोटे बढ़िया रेसिपी बनैकी देखिए। आपण मैंने निहाती ट्राए करेंगे। तो डेरी नक चलते आरंभ करवा रेसिपी। एठी मु दुटा मूला को भलरे धोईकी तार चोपा छड़ाई नहीं मझी कट कर नहीं। एठी गोटे ग्रेटर साहाय्य मुझे ग्रेट करी। ये देखंतु सबुजाक मूला को मुझे भल भाव में ग्रेट कर नहीं। ग्रेट करने समय मूलू केमती पानी बाहर देखुं। तो एबे आमे से लुण आड करने जहाँफल मूलार बाकी जो पानी अंश रही से गुड़िक बाहर आसो। मूलार लुण को भल भाव में गोलैदेवा और किछि समय छाड़देवा। 10 मिनिट पर ये देखंतु मूला को मो हाथ में केमती चिपुड़ी दूसरी और से केते मात्रा रे पानी बाहर। यही भाव में आपण पूरा मूला को भल भाव में चिपुड़ी नेबे। सबुजाक मूला को ये चिपुड़ी की मु गोटे प्लेट को रखीदे। एबे आमे से बाकी मसला सब ऐड करवा। गोटे बड़ पियाज को मुझे चुन चुन करके काटिक रखी थी। एबे मुझे ऐड करुच्ची। एबे मुझे लंका गुंड हाफ चम्मच, जीरा गुंड हाफ चम्मच, धनिया गुंड हाफ चम्मच एवं हलदी अल्प टिके ऐड करुचे। मसला को एबे आमे मूला सहित भल भाव में गोलैदेवा। मसला को भल भाव में गोलै सारा पर एटी फाड़े लेंबूर जूस मु बाहर करके रखी थी। एबे मुझे ऐड कर नौची। लेंबू रस को भल भाव में गोलै सारा पर एबे आमे चलंतु नेक्स्ट प्रोसेस को जिबा। प्रथम एटी मु कड़ाई को गरम कर नौची। कड़ाई गरम होगला पर एटी मु सोरिष तेल ऐड करुची। सोरिष तेल हमर गरम होला पर आमे जो मूला को गोलै के रखिले मसला सहित ताको पकै देबा। एबे आमे सेथिरे लूण पकेबा। लूण पकई सारा पर आमे तेल रे मूला को भल भाव में टिके भाजी नेबा जेमती तार कंचा स्मेल टी चली जिवो। गोटे मिनिट ताको एई भली भाव में भाजी सारा पर मु ताको घोड़े देइथिली 2 मिनिट पई। 2 मिनिट पर एटी मु कवर को काढी नउची। ए देखंतु मूला मध्ये हमर एटी भल रे भाजी हे गलानी एवं मसलार मध्ये कंचा स्मेल मध्ये चली गलानी। एबे आमे ताको ठंडा होबा पई छाडी देबा। एठी अट्टा को मु 15 मिनिट आगु दळी के रखी देइथिली। एबे आमे तार गोला प्रस्तुत करिबा। आपण जो साइज रा परोटा बनेबे सही साइज रा एठी गोला प्रस्तुत करिवे। गुला को हाथ में मुझे भाव में गोल कर सारा पर एमती कटोरी भाया करी जहाँफल आमको पूरा देवा सुविधा है। पूरा को कटोरी भितर भरी सारा पर आपड़ जमी मंडा पिठा बनाती सेमती ही तार मुह को बंद करदे। मुह को भल भाव में ही बंद करेंगे ना आप बेलुआ समय आमर पुरटी बाहरी आसो। ये देखंतु मुहटी आमर बंद हो गलानी। एबे आमे बेलुआ स्टार्ट करवा।
এইভাবে ভাବରେ सेम प्रोसेस रे मु सब पराठा गुड़ी को बेली नहीं आपण बेलला समय सावधान सहित बेलिबे न नहीं प्रायतः पुर गुड़िक बेलला समय बाहरी आसता है। एबे आमे चलतु नेक्स्ट प्रोसेस को जीवा। प्रथम मुझे पलम को गरम कर नहीं पलम आमर भल भाव गरम हो गला गोटी गोटी करके पराठा को मु सेकीदेवी। पराठार गोटे साइड भल भाव सेकीला आपन ताको उल्टेबे एवं दी पट साइड भल भाव सेकी सारा पर से घी कि आपन बटर लगे पराठा को बनई पारे। एठी मो मूला पराठा बनवाई घीर यूज करुचे। आपण मैंने आपण सुविधा मुताबक घी कि बटर कि रिफाइन तेल पराठा बनई पारे। पराठार दुई पट साइड ये भल भाव हो गलानी। एबे आमे पराठा को काढ़ी नेबा। एभली भाव में मो बाकी पराठा गुड़ी को बनई नौचे। यही मूला पराठा खाइबा को बहुत भल लगी थाए एवं मूलर बहुत हितकारी गुण थाए। आपण मैंने ये मूला सीजन में मूला पराठा को निश्चय ट्राए करंतु। आपण मानक मोर ये मूला पराठार रेसिपी केमती लगिला कमेंट बॉक्स में लिखि जणाइबे। जदि वीडियोटी भल लगी वीडियोटी गोटे लाइक करेंगे। आज जदि मो चैनल वीडियो गुड़ी आपण मानक भल लगुच चैनल को सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलिए नहीं। एबे रोचे पुणी आसबि गोटे नुआ रेसिपी सहित। भल खातु भल रुहतु। धन्यवाद।